ये देखिए काजू का फल है। अभी इसका चमत्कार देखिए। पहले इसका बीज हटाना, ऐसा निकलना जल्दी जल्दी। ಗೋಡಂಬಿ ಹಣ್ಣು ಈ ಥರ ಎಲ್ಲ ಬೀಜ ತೆಗಿಬೇಕು, ऐसा निकलना पूरा। कट करना, ऐसा कट करना। ಈಗ ನೋಡಿ, ಇದು ಕೆಂಪು ಮೆಣಸಿನಕಾಯಿ, ಸಣ್ಣ ಮೆಣಸು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ। लाल मिर्ची है, छोटा था मिर्ची, बाद में उसे साल्ट है, ये तो समुद्र का साल्ट है। हाँ, ಉಪ್ಪು ಅದು, ಅದನ್ನು ಎರಡು ಸೇರಿಸಿ ನುರಿಬೇಕು। इसको दोनों मिला के ऐसा करना। ಖ್ಯಾತ ಮೃದಂಗ ವಾದಕ ಮಂದಾರ್ತಿ ಮಾಡಿದ ಶ್ರೀ ಚಂದ್ರಶೇಖರ್ ಹೆಗಡೇಕರ್ ಅವರು ಕೂಡ ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ। फल हाँ हाँ तगड़ी मुखवाड़ा तेगिरी, इसको हटाई सब लोग, तेगिरी। हाँ। ये सब लोग आरोग्यवान लोग हैं। अभी देखिए सबको खांसी चालू होता है, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿದ್ದಾರೆ। हाँ, ये करोना खांसी नहीं है, करोना ಕೆಮ್ಮಲ್ಲ ಇದು। ಗೋಡಂಬಿ ಹಣ್ಣಿನ ಚಮತ್ಕಾರ। ये काजू फल और मिर्ची और सॉल्ट का प्रभाव है। ये तो हेल्दी खांसी है। ये सब लोग आरोग्यवान लोग हैं, लेकिन खांसी देखिए कैसा चालू होता है। ये बिल्कुल हेल्दी फ्रूट है, सोशल डिस्टेंस भी है। ये चमत्कार है। ये काजू फल कर्नाटक में बहुत होता है।